हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमेशा की तरह अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ खजूर का अचार, जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और उसको बनाना भी बेहद आसान है। तो हम देख लेते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें लगते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 2 प्रकार के नमक लिए हैं। एक काला नमक यूज़ किया और एक सिंपल जो सादा नमक आता है वो है। आधा चम्मच काली मिर्च है और 2 बड़ी इलायची, 1 चम्मच लाल मिर्च और ये सौंफ 1 चम्मच और 1 चम्मच ही जीरा, 4 नींबू यूज़ किए हैं और आधा किलो डेट्स खजूर, आधा किलो मैंने इनके बीज निकाल दिए हैं इसको साफ़ करके। और ये इसका अचार हम बनाएंगे आज। सबसे पहले हमें ये करना होगा, इन तीनों चीज़ों को रोस्ट करके, ये तीनों चीज़ों को रोस्ट कर लेंगे और ग्राइंड करके हम इसे रख लेंगे और नींबू का जूस निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पीस कर ग्राइंड कर लिया है इसको और ये नींबू का रस निकाल लिया है इसमें। अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। जो भी आप जार लें वो बिल्कुल साफ़ लें। सबसे पहले हम इसको इसमें डाल देंगे। इसमें डालने के बाद ये जो दोनों ही नमक है वो दोनों इसमें ऐड कर देंगे। फिर रेड चिली पाउडर और जो ये सूखे मसाले थे वो भी इसमें मिक्स कर देंगे। और सबसे लास्ट में हम नींबू का जूस भी इसमें डाल देंगे। अब इसे थोड़ा सा शेक कर देंगे और धूप में थोड़ी देर के लिए रख देंगे, जिससे ये जल्दी से जल्दी तैयार हो जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये अचार। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं इसमें, और ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।